दोस्तों ये गाड़ी है जाइलो का H4 और मॉडल है 2015। ठीक है, आप यहाँ पे देखेंगे आपको बहुत से दिखेगा 2015 मॉडल है। इसमें क्या हो रहा है कि इसका क्या था कि चाबी ऑन करने पे इसके लाइटें हैं ECM की लाइटें भाग जाती थी और चली जाती, कभी याद आता थी कभी चली जाती थी। बट मैंने उसको सॉल्व कर दिया है। अभी जो प्रॉब्लम है इसमें जो बचा हुआ देखिए, ये चेक इंजन है, कभी कभी ब्लिंक कर रहा है। आपको ध्यान से देखेंगे तो चेक इंजन ब्लिंक कर रहा है और गाड़ी सेल्फ मारने पे स्टार्ट नहीं हो रहा है। ठीक है, तो जो लाइट भाग रहा था और आ रहा था उसका प्रॉब्लम जो था वो हमें यहाँ से मिला था। इसका जो यहाँ पे वायरिंग है ये मैंने सही से चेक कर लिया था, लाइन सब सही आ रहा था, बट इसका रिले जो था ये ऑपरेट नहीं हो रहा था। बाकी जो फ्यूज़ था ये मैंने सब चेक कर लिया, फ्यूज़ सही काम कर रहा है और ये रिले का भी मैंने सही कर दिया है। ठीक है, तो अभी ऑपरेट हो रहा है और यहाँ पे हमारा इग्निशन ऑन होने पे लाइट भी आ रहा है। जैसे मैंने अभी चाबी काटा, ठीक है, यहाँ से फिर चाबी लगाया, चाबी ऑन किया, ये लाइटें आ रही है। ठीक है, देखिए, और ये इंजन की लाइट ब्लिंक कर रही है और सेल्फ मारे तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। सुन सकते हैं गाड़ी का सेल्फ मारने पे गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो हमने अपना स्कैनर हुकअप किया भाई यहाँ पे, ये देखिए लॉन्च का स्कैन प्लस एक्स, इसका कनेक्टर लाइन आ रहा और ये हमारा इसका जो टैब है वो है। यहाँ से सबसे पहले स्कैन प्लस एक्स पे क्लिक करते हैं हम। यहाँ से लोकल डायग्नोसिस में जाएंगे, एशियन में जाएंगे, फिर यहाँ से महिंद्रा इंडिया 13.80, इसमें लेटेस्ट प्राइसिंग का भी अपडेट आ गया है जो अच्छा काम कर रहा है, उस पर भी एक वीडियो आएगा जल्दी। अब यहाँ पे ओके करते हैं। ओके करने के बाद यहाँ से व्हीकल सिलेक्शन में जाके पैसेंजर व्हीकल में जाएंगे। ये जाइलो है, H4 है, तो यहाँ पे H4 पे क्लिक करेंगे और हेल्थ डायग्नोसिस पे क्लिक करते हैं। आपको दिखाते हैं इसमें क्या क्या फॉल्ट वगैरह आ रहा था। तो हमारा सारा फॉल्ट क्लियर करेंगे, उसके बाद फिर गाड़ी का जो इंजन या ECM और इमोलाइज्ड कंडीशन है उसको भी हटाएंगे, जिसकी वजह से गाड़ी नहीं स्टार्ट हो रहा। तो ये तीनों कंडीशन एक ही होता है, जैसे इंजन लॉक हो गया या फिर ECM लॉक हो गया, इमोलाइज्ड हो गया, तो अलग अलग भाषाओं में एक ही मीनिंग होते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे T50 सिग्नल एरर, रेल प्रेशर बिलो मिनिमम लिमिट फॉर मीटरिंग यूनिट, ये सारे हिल्ड में है। और ये देखिए P183 है, P1832 इमोलाइज्ड कंडीशन की गाड़ियाँ। और बाकी क्लच 90% स्विच, पल्सेबल एरर, मेन रिले अर्लिंग ओपनिंग, ये जो था मैंने चेंज कर दिया इसका सॉफ्टवेयर रिसेट एरर, इमोलाइजर और एरर फॉर मैक्सिमम नंबर ऑफ आइटम, क्योंकि गाड़ी चालू नहीं रहा था, बार बार सेल्फ मारा जाए इसलिए ये लॉक हो चुका है। ठीक है, और यहाँ से इमोलाइजर में भी आप जाके देख सकते हैं B0044 नो ECM चैलेंज जो कि करंट में है, और B0049 नो अक्नॉलेजमेंट। ये मेन दो फॉल्ट है जिसकी वजह से गाड़ी अब स्टार्ट नहीं हो रही है, क्योंकि इसका वायरिंग प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तब यहाँ से हम इसको रिपोर्ट बनाते हैं और इसको सेव करते हैं। ठीक है, यहाँ से सेव किया रिपोर्ट फ्यूचर रेफरेंस के लिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं सारा रिपोर्ट सेव हो गया। अब यहाँ से बैक जाते हैं और क्लियर DTC पे क्लिक करते हैं, उस पर क्लिक करते हैं। ये सारा क्लियर हो गया, बट इमोलाइजर का कोड अभी भी नहीं गया। ठीक है, 183F1832 183B। अब यहाँ से बैक जाना है आपको, फिर से बैक जाना है, एक बार और बैक जाना है, फिर से बैक, एक बार और बैक। और यहाँ से हॉट फंक्शन इमोलाइजर, यहाँ से न्यू इमोलाइजर और EMS ECM लॉक पे क्लिक करना है, ऑटो आइडेंटिफाई करना है। अब कह रहा है कि प्लीज़ कंफर्म दैट सिस्टम सिलेक्शन इज़ करेक्ट, यानी सही सेलेक्ट हुआ है, इस पर क्लिक किया मैंने। अब EMS ECM लॉक सक्सेसफुली, टर्न इग्निशन ऑफ फॉर 1 मिनट, यानी 1 मिनट के लिए चाबी बंद करने के लिए बोल रहा है। चलिए ठीक है, हम यहाँ से स्विच ऑफ कर लेते हैं। मीटर भी देखिए सारी लाइटें बंद हो गई, चाबी निकाल लेते हैं और वेट करते हैं लगभग रिले कट ऑफ होने का। ठीक है, उसके बाद फिर आपको हम दिखाएंगे आगे। तो इसका रिले कट ऑफ का आवाज़ आ चुका है। अब यहाँ से हम इसको जाके स्क्रीन पे ओके करते हैं। ठीक है, और यहाँ से हम इग्निशन ऑन कर लेते हैं। देखिए इग्निशन ऑन हो गया हमारा। और एक बार और आपको दिखा दें, ये जो इंजन ब्लिंक कर रहा था अब ब्लिंक नहीं कर रहा है। ठीक है, स्थिर हो गया लाइट। अब यहाँ पे हम जाते हैं बैक, फिर से इसको स्कैन करके सारा फॉल्ट क्लियर कर लेंगे। व्हीकल सिलेक्शन, पैसेंजर व्हीकल, जाइलो, H4, हेल्थ डायग्नोसिस। जैसे ही हमारा ये 100% होगा उसके बाद क्लियर कर लेंगे फॉल्ट।
देखिए अब सारा हिस्ट्री में आ चुका है, अभी हिस्ट्री है। अब यहाँ से क्लियर DTC इस पर क्लिक किए, ये सारा क्लियर हो गया है। बस एक IC में आ रहा है तो उससे कोई लेना देना नहीं है स्टार्टिंग का। अब हम यहाँ से गाड़ी को पहले हाफ सेल्फ मारेंगे, ऑन किया चाबी, और फुल सेल्फ मारते हैं चाबी काटने के बाद। तो देखिए इस तरीके से माना गाड़ी स्टार्ट हो गया है। आपको बाहर जाके दिखाते हैं इसका इंजन का आवाज़, ठीक है। तो हमारे जो गाड़ी था उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। इसका इंजन का आवाज़ है, ठीक है। इसका जो मेन प्रॉब्लम था वो था, इसका जो मेन रिले था वो ऑपरेट नहीं कर रहा था, ठीक है। तो मैंने यहाँ से ये मेन रिले चेंज कर दिया था, ठीक है, ये वाला रिले, और गाड़ी हमारा स्टार्ट हो गया है। और बंद करके और चालू करके दिखाते हैं आपको। ओके गाड़ी चालू हो गई। तो थैंक यू फॉर वाचिंग, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।